इन काली अंधेरी रातों में तुझे बेहद याद करता हूँ। मैं अक्सर अकेले तन्हा सा खुद से ही बात करता हूँ। जब खुद से ही बात करता हूँ तो लोग पागल आवारा समझते हैं। कुछ लोग मेरे लिखने से मुझे बहुत नकारा समझते हैं, पर मैं समझता हूँ कि वो समझते हैं क्या, जो बरसते हैं वो गरजते हैं क्या। मैं बरसता हूँ हर रोज़ आँखों से अपनी, गरजता हूँ रोज़ाना बातों से अपनी। बातों में ही तुझे पाने की हर रोज़ फरियाद करता हूँ। मैं अक्सर अकेले तन्हा सा खुद से ही बात करता हूँ। मुसलसल बस मैं एक सवाल का जवाब तलाशता हूँ। कहीं तो लिखा होगा तूने वो हिसाब तलाशता हूँ इस सारे जहान में फ़कत एक चेहरा। तलाशता हूँ इस सारे जहान में फ़कत एक चेहरा, जिसमें तू मिलने आती थी वो ख्वाब तलाशता हूँ। पर तू क्या, तेरा नामो निशान तक नहीं दिखता। पहले तो इतना था आज परेशान तक नहीं दिखता। पर तू क्या, तेरा नामो निशान तक नहीं दिखता। पहले तो इतना था आज परेशान तक नहीं दिखता। इतनी नादानी न जाने कैसे हुई तुझसे, मुझे तो तू इतना नादान तक नहीं दिखता। बड़ी ही बदसलूकी आजकल सभी के साथ करता हूँ। मैं अक्सर अकेले तन्हा सा खुद से ही बात करता हूँ। दिल ने तड़प कर झुंझला कर अगर एक बार पुकारा होता, दिल ने तड़प कर झुंझला कर अगर एक बार पुकारा होता, वो शख्स जो किसी और का है हमारा होता। दिल ने तड़प कर झुंझला कर अगर एक बार पुकारा होता, वो शख्स जो किसी और का है हमारा होता। माना हमने तो किया है बदनाम सिर्फ मोहब्बत को, मोहब्बत ने तो कभी किसी को संवारा होता। लगता था ज़ोरों शोरों से एक मेला सड़कों पर, फिर रह गया मैं बहुत अकेला सड़कों पर। लगता था ज़ोरों शोरों से एक मेला सड़कों पर, फिर रह गया मैं बहुत अकेला सड़कों पर। चार दीवारी में होता तमाशा तो कोई बात नहीं थी, पर तूने तो सारा खेल खेला सड़कों पर। पर तूने तो सारा खेल खेला सड़कों पर। और टूटकर एक आशिक शोहरत से भी टूट गया, कि टूटकर एक आशिक शोहरत से भी टूट गया। लगाता है अब जो एक ठेला सड़कों पर। कि एक चोट दिल पर गहरी लगा गए, मानो मौत की सज़ा सुना गए। ये सच है कि ये ज़ख्म अब कभी भरेगा नहीं, दिल चाह कर भी अब किसी से प्यार करेगा नहीं। हाँ, तेरे जाने पर ये दुनिया बेगानी लगती है, मेरी दास्तान सुनने वालों को ये फ़कत एक कहानी लगती है। ज़ख्म अब भी गहरा है, ताज़ा है और रहेगा हमेशा। देखने वालों को तो मेरी चोट भी पुरानी लगती है। ऐसा कोई दिन, कोई वक्त, कोई पल नहीं जाता जिसमें मुझे तेरा ख्याल नहीं आता। नींद से जैसे कोई दुश्मनी सी हो गई है, सीने में सांसों की कमी सी हो गई है। अब कोई और छुएगा तुझे ये सोचकर पल पल मरता रहता हूँ। नज़में लिखता हूँ और उसे रात भर पढ़ता रहता हूँ। अगर कभी मेरी यादों से तेरी आज़ादी हो जाए, अगर किसी और के साथ तेरी शादी हो जाए, तो हो सके तो मेरे इश्क का मुझे दाम देना, अपने बेटे को मेरा ही नाम देना। बहुत शुक्रिया। इसमें एक वर्ड आएगा फ़ज़ा यानी माहौल, कज़ा यानी मौत। कि ये रज़ा है मेरे दिल की सज़ा मिले तुम्हें, तुम्हारे हर गुनाह की वजह मिले। कज़ा मिले तुम्हें और ऐसी जगह मिले तुम्हें, ना समझ हो वहाँ हर कोई ऐसी तुम्हें फ़ज़ा मिले। पता चले तुम्हें इश्क की तड़प का एहसास हो, आँखों में कुछ आंसू और मेरे लौट आने की आस हो। वही आस जिसके सहारे मैंने इतना वक्त गुजारा है, वही दर्द जिसने मेरी हर नज़्म को निखारा है। वही आंखें जो तुम्हारी याद में इतना रोई हैं, वही आवाज़ जिसने तुम्हें पल पल पुकारा है। तुम्हें भी रातों को छुप छुप कर रोना होगा, तुम्हें भी भीगे हुए तकिए पर सोना होगा। तुम्हें भी करनी होंगी बातें इश्क की बेफिक्री से, हो जाएगा फिर जो कुछ भी होना होगा। कुछ इस तरह तुम्हारा भी जीना बेहाल होगा, तुम्हारे भी जहन में बस एक सवाल होगा कि मेरे बगैर ना जाने वो कैसे रहता होगा, क्या उसके भी आंखों से दरिया बहता होगा। बहुत शुक्रिया। कि मेरे बगैर ना जाने वो कैसे रहता होगा, क्या उसके भी आंखों से दरिया बहता होगा।
कोई पूछता होगा कि क्या अब हम साथ नहीं, न जाने वो पागल सबसे क्या कहता होगा, न जाने वो पागल सबसे क्या कहता होगा। खैर इस तड़प का भी तुम्हें जल्द ही एहसास होगा, जब कोई मेरे बहुत करीब बहुत पास होगा। आंखों के उन आंसुओं को तब छुपाओगी भी कैसे, लोग हंसेंगे तुम पर, तुम दिखाओगी भी कैसे। और मेरी नज़में तो सारी बातें कह ही चुकी हैं, कोई पूछेगा कुछ तो बताओगी भी कैसे। कोई पूछेगा कुछ तो बताओगी भी कैसे। क्या बताओगी बोलो, तुम्हें कोई पहचानेगा तब ना, लाख सच बोलती रहना कोई मानेगा तब ना, कोई मानेगा तब ना। खैर लोग कहते हैं कि मेरी ज़िंदगी में आकर कोई दफ़ा नहीं हो सकता, मोहब्बत में कोई ज़्यादा देर खफा नहीं हो सकता। कि मेरी ज़िंदगी में आकर कोई दफ़ा नहीं हो सकता, मोहब्बत में कोई ज़्यादा देर खफा नहीं हो सकता। पर मेरी नज़्म सुनने के बाद लोग अक्सर बदल क्यों जाते हैं, कि करण उस लड़की से ज़्यादा कोई बेवफा नहीं हो सकता। बहुत शुक्रिया, यहीं पर अपनी जगह लूँगा। बहुत बहुत शुक्रिया। मैं एक ऐसे इंसान से वाकिफ़ हूँ जिससे बढ़कर कोई भगवान नहीं होता। मैं एक ऐसे इंसान से वाकिफ़ हूँ जिससे बढ़कर कोई भगवान नहीं होता। ये बाप का किरदार भी ना कभी आसान नहीं होता। इंसानों की बस्ती में खुदा रिश्तों का बाज़ार लगाता है, खुदा खुद नहीं आता इसलिए वो बाप का किरदार बनाता है। माँ को ममता देकर उसने बाप को दे दी जिम्मेदारी, हमसे उसकी दुनिया है हमसे ही उसकी दुनियादारी। हमको छाँव में रखता है वो और उस पर धूप बरसती है, हमको छाँव में रखता है वो और उस पर धूप बरसती है। दर्द उसके पैर दबाता है, मेहनत उसके आगे झुकती है। अपनी खुशियाँ हमें दे देता, अपने गमों को अकेला ढोता है। कोई मुझे बता दे ये बाप ऐसा क्यों होता है, ये बाप ऐसा क्यों होता है। ना किसी चीज़ का शौक़ है उसको, ना कोई ख्वाहिश बताता है। हमारी सारी ज़िदें वो पूरी करता, भले मुट्ठी भर कमाता है। हमारे दिल के अरमानों को बिना कहे ही सुन लेता है, हमारे दिल के अरमानों को बिना कहे ही सुन लेता है। अनपढ़ मैंने माना लेकिन हमारी ज़रूरतें गिन लेता है। अपनी परवाह नहीं है उसको पर हमारी परवाह वो करता है, अपनी परवाह नहीं है उसको पर हमारी परवाह वो करता है। हमें पढ़ने को किताबें देकर खुद ज़िंदगी को पढ़ता है। बस 2 जोड़ी कपड़ों में ही वो आधी ज़िंदगी जी लेता है, बस 2 जोड़ी कपड़ों में ही वो आधी ज़िंदगी जी लेता है। कोई मुझे बता दे ये बाप ऐसा क्यों होता है, ये बाप ऐसा क्यों होता है।